आज हम बात करेंगे एक ऐसे लक्षण के बारे में जो सबको कभी ना कभी होता है, खांसी। जी हाँ, अक्सर जब खांसी होती है हम तुरंत एक कफ सिरप ले लेते हैं बिना सोचे समझे। पर क्या आप जानते हैं कि हर खांसी की एक अलग वजह होती है। कुछ खांसियाँ होती है ठंड लगने से, कुछ एलर्जी से, कुछ एसिड रिफ्लेक्स से और कुछ इन्फेक्शन से जैसे वायरल या बैक्टीरियल। कभी कभी खांसी एस्थमा, सीओपीडी या टीबी जैसे बड़े रोग का संकेत भी हो सकती है। सोचने वाली बात यह है, अगर खांसी 8 हफ्ते से ज्यादा रहे या साथ में बुखार, सांस लेने में तकलीफ या खून आए तो ये एक वार्निंग साइन हो सकता है। ऐसे में डॉक्टर से प्रॉपर स्क्रीनिंग करवाना जरूरी है। डॉक्टर आपकी पूरी जांच करते हैं। कभी कभी ब्लड टेस्ट, चेस्ट एक्सरे या लंग फंक्शन टेस्ट भी किया जाता है। सिर्फ तब पता चलता है कि कफ किस वजह से हो रहा है और कौन सा इलाज सही रहेगा। आप खांसी होने पे क्या कर सकते हैं? खांसी को लाइटली मत लीजिए। हर बार सिरप लेना सल्यूशन नहीं है। सही डायग्नोसिस से ही ट्रीटमेंट पॉसिबल है। तो अगले बार जब खांसी हो, याद रखिए, हर खांसी की एक कहानी होती है। सही जांच और समझ ही असली रास्ता है। आपकी सेहत आपके हाथों में है। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए।